अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ताहा और आज मैं करूंगा इस ब्लूटूथ रिसीवर की अनबॉक्सिंग और मैं दूंगा इसका रिव्यू। तो चलें शुरू करते हैं। तो चलें अब इसको खोलते हैं। पहले हमारे पास एक इंस्ट्रक्शंस है, इसके अंदर ये प्रोडक्ट के फीचर्स लिखे हुए हैं, ऑपरेशन स्टेप्स और स्पेसिफिकेशंस, अभी हम इसको देखते हैं बाद में। और ये है हमारी एक ऑक्सिलरी और ये है हमारी डिवाइस। ये है USB के शेप में और यहाँ पे आप अपना कुछ भी लगा सकते हैं, हैंड फ्रीज। अभी हम लोग इसके कनेक्ट करके देखते हैं, फिर देखते हैं स्पीकर्स को वायरलेस करेगा या नहीं करेगा। इनको कनेक्ट करने से पहले मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशंस बता दूं। इसका जो ट्रांसमिशन रेट है वो है 3 Mbps का, इसके जो वर्किंग पावर है वो है 5 वोल्ट्स की और इसकी ट्रांसमिशन रेंज जो है वो है 10 मीटर्स की। अब इसको हम कनेक्ट करते हैं, फिर इसकी देखते हैं कि सही वॉइस कैप्चर करेगा या नहीं करेगा। तो चलें अब इसको हम कनेक्ट करते हैं। ये रहा पावर बैंक। आप इसको डायरेक्ट पावर से भी कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसको पावर बैंक से करूँगा और मैं इसके साथ करूँगा वायरलेस को स्पीकर्स को। तो ये रहे स्पीकर इधर और ये है इसकी एक USB जो है मैंने इसके यहाँ पे लगा दी और ये स्पीकर मैंने यहाँ पे रखा। ये रहा स्पीकर मेरा और इसकी जो ये 3.5 mm की जैक है, पिन है, वो मैं इसको यहाँ जैक में डालूँगा और इसको मैंने यहाँ पावर बैंक में लगा दिया। तो चलें अभी मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। पहले हमने पावर बैंक खोला, ये डिवाइस ब्लू लाइट देगी, मतलब ये खुल गई है। अब हमने अपनी जाने ब्लूटूथ में इसको इनेबल किया तो यहाँ पे ये आ रहा है HL-ATA3, इसको हमने किया पेयर, ये ओके। अब हमने गए गाना लगाते हैं एक, अभी ये देखें बस। तो ये देखा आपने हमने इसको कैसे किया। अभी आपने आवाज़ भी सुनी, कैसी आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही थी। तो ये जो है बिल्कुल क्लियर आवाज़ कैप्चर करता है और उसमें कोई आवाज़ कटी भी नहीं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। तो मैं आपको ये रेकमेंड करूँगा कि आप इसको ख़रीदें, ये आपके बहुत काम आएगा कि आप इसको स्पीकर को वायरलेस कर सकते हैं, ये पार्टीज़ में काम आ सकता है। तो फिर ये था आज की हमारी वीडियो। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लाइक भी कर दिएगा। तो ठीक है, अल्लाह हाफिज़। Caught in the crossfire